दोस्तों, तो मैं लेकर आया हूँ गर्मा गर्म बिरयानी और देखते हैं कैसा टेस्ट लगता है बिरयानी का। बहुत ही बढ़िया मस्त। आज संडे। ओपा। चलिए दोस्तों, वीडियो को यही ख़त्म करते हैं क्योंकि बिरयानी ख़त्म करने में टाइम लगेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय और अपना ध्यान रखिए और मौज करिए।